अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं साउंड बार हमारे पास अवेलेबल है। अगर किसी भाई को चाहिए हो तो वो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकता है। व्हाट्सएप नंबर है 03,087 18 16। तो जिस किसी भाई को चाहिए हो मुनासिब रेट में मिल जाएगा माल आपको और कार्गो अवेलेबल है।